पर कभी मुर्गा के सलाद आई तो कब मूली खाएंगे। हेलो दोस्तों, नमस्कार, प्रणाम। हम राजकुमार ड्राइवर। तो चलिए हम अपना गांव में आ गए हैं, तो आप लोग को दिखा देना चाहते हैं कि यह हमारा घर है। तो आज बनाने वाले हैं हम घर पे ही खस्सी का गोरी करी, मतलब खस्सी का टंगड़ी। तो सोचे हैं कुछ स्पेशल बनाएं, अपना पत्नी को भी खिलाएं, हम भी खाएं, बाल बच्चे के साथ एंजॉय करें। तो चलिए दोस्तों, बनाने के स्टार्ट करते हैं। हाथ चलो तब। यहाँ पर कभी मुर्गा के सलाद आई तो कब मूली खाएंगे।
हमर सो देंगे ना तो बाल कटा जाएगा। हमर समझ फोन करिया देखे के ठीक बा बन जेता फोन कर अंडा खा पनीर खा स्मोक खा मांस थोड़े खा चीज के मांस खाइबो तेरे लिए आएंगे दोस्तों तो अभी इसको ढक दिए हैं। अब इसका इंतजार करते हैं सीटी मारने के, कम से कम 3 सीटी, 2 से 3 सीटी में पूरा ये रेडी हो जाएगा। उसका बाद आगे का वीडियो दिखाएंगे आपको। तो हेलो दोस्तों, देखिए मेरा खस्सी का गोड़ी इधर रोटी बन के रेडी हो गया। तो अब चलते हैं खाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, तो चलिए अब खाकर टेस्ट करते हैं कैसा है। ऊपर ये है खस्सी का गोड़। सुपर। तो आप लोग भी बनाइए और घर में खाइए, नया साल की एंजॉय कीजिए। तो हम तो बनाए हैं, खा रहे हैं, बहुत सुपर टेस्टी है। तो जिस तरह हम बनाए हैं आप लोग बना कर ट्राई कीजिए, तो बोलिए कैसा लगा है। ठीक है दोस्तों, तो बाहर खाते हैं, लाइए आप लोग भी खा लीजिए। कमेंट में बताइए कि हमारा वीडियो कैसा लगा, और यदि अच्छा लगा तो आप लोग लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेयर वीडियो जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।